अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की हमारी वीडियो का टॉपिक आफ्ताब कमर भाई के एक क्वेश्चन पे है जो कि कहते हैं कि आजकल कराची के वेदर के हिसाब से गंदम दे सकते हैं क्या बर्ड्स को। जिनके कहने का मतलब यह है कि कराची में आजकल गर्मी चल रही है। जैसा कि आपको मालूम है कि आजकल गर्मियों का मौसम है और बहुत सारे लोग ये कंफ्यूजन खत्म करने के लिए पूछते हैं कि क्या गर्मियों में बर्ड्स को गंदम दे सकते हैं या नहीं दे सकते। तो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि क्या हम गर्मियों में अपने बर्ड्स को गंदम दे सकते हैं, और अगर दे सकते हैं तो उसका क्या सही तरीका है। तो चलिए देखते रहिए ये वीडियो। myself. Take me right back to the start. अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं बर्ड्स लवर एक बार फिर आपकी खिदमत में एक नई वीडियो के साथ हाजिर हूं जिसमें बर्ड्स लवर के लिए बहुत सारी इंफॉर्मेशन है। टॉपिक स्टार्ट करने से पहले जिन दोस्तों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल का बटन जरूर दबाएं ताकि उनको मेरी आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके, ताकि कोई भी मालूमाती वीडियो उनसे मिस ना हो। तो चलते हैं आज के टॉपिक की तरफ। जैसा कि आप जानते हैं कि हम अपने घरों में गंदम का इस्तेमाल हर रोज करते हैं। गंदम को एक ताकतवर और बेहतरीन गजा समझा जाता है। इसमें फाइबर्स, विटामिन्स और बाकी भी कई सारी चीजें होती हैं। इसके बारे में तफसीलन वीडियो मेरे चैनल पे अवेलेबल है, आप विजिट करके देख सकते हैं। गंदम एक ऐसी चीज है जो कि हम सर्दियों और गर्मियों दोनों में इस्तेमाल कर सकते हैं, मगर इसका तरीकाकार अलग अलग है क्योंकि गंदम के अंदर यह खसूसियत पाई गई है जो कि गर्म भी होती है और ठंडी भी होती है, मगर इसके इस्तेमाल पर डिपेंड करता है। जब कभी भी हम सर्दियों में गंदम को इस्तेमाल करते हैं तो हमें चाहिए कि हम गंदम को बॉयल करके दें, यानी कि उसे पानी के अंदर मिक्स करें और उसे आग के ऊपर रख के अच्छे तरीके से उबालें ताकि वो नरम हो जाए। गंदम को बॉयल करने से इसकी तासीर गर्म हो जाती है। अगर सर्दियों में हम बर्ड्स को गंदम बॉयल करके देते हैं तो उससे बर्ड्स की सेहत और उनके बच्चों की सेहत अच्छी रहती है, जिससे उनका वजूद गर्म रहता है और उन्हें सर्दी की शिद्दत महसूस नहीं होती। मगर जब इसी गंदम को हम गर्मियों में देते हैं तो हमें चाहिए कि हम इसे सिर्फ पानी में भगो के दें। पानी में भगोने की वजह से इसकी तासीर ठंडी हो जाती है। कभी भी गर्मियों के मौसम में अपने बर्ड्स को बॉयल गंदम ना दिया करें। अब चलते हैं कि सही तरीकेकार क्या है, किस तरीके से हम अपने बर्ड्स के लिए गंदम तैयार कर सकते हैं। जितना भी आपके बर्ड्स गंदम खाते हैं आप वो ले लें, उसे पानी के अंदर मिक्स करें और उसे कम से कम 12 घंटे उसी पानी के अंदर भिगो के रखें। उस पानी के अंदर आप एक ढक्कन सेब का सिरका भी मिक्स कर दें, जिससे यह फायदा होगा कि गंदम अच्छे तरीके से नरम हो जाएगी, और दूसरा फायदा यह होगा कि गंदम में किसी किस्म की फंगस पैदा नहीं होगी और ना ही उसमें कोई बदबू पैदा होगी। बाज़-औक़ात आपने देखा होगा कि आप गंदम को पानी के अंदर भिगोते हैं मगर जब नेक्स्ट डे उसे देखते हैं तो उसमें स्मेल पैदा हो चुकी होती है जो कि बर्ड्स के लिए ठीक नहीं। इसलिए आप इसमें सेब का सिरका मिक्स किया करें ताकि इसमें बदबू पैदा ना हो। जब आप इसे बर्ड्स को देने लगे तो आप इसमें साफ पानी मिक्स करके साफ करके अपने बर्ड्स को दें। जैसा कि आपको मालूम है कि गर्मियों के मौसम में बर्ड्स के अंदर पानी की कमी आ जाती है। जब हम गंदम को भिगो कर देते हैं तो इसमें पानी की मिकदार भी शामिल हो जाती है, जिससे हमारे बर्ड्स की पानी की कमी भी खत्म हो सकती है। इसके अलावा गर्मियों में हम अपने बर्ड्स को मुख्तलिफ किस्म की सब्जियां दिया करें जिसमें पानी की वाफर मिकदार पाई जाती हो, जिसके बारे में वीडियो ऑलरेडी मेरे चैनल पे अवेलेबल है। आप डिस्क्रिप्शन में मौजूद लिंक पर क्लिक करके चैनल का विजिट कर सकते हैं। ये तो थी आज की वीडियो, उम्मीद करता हूं कि आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि उन्हें भी इससे फायदा हो। नए आने वाले दोस्त चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का बटन जरूर दबाएं ताकि उन्हें आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। बाकी दुआओं में याद रखें, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।